हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। आज की वीडियो है स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2 और ये बेहिम राज करके कोई हैं, उन्होंने मुझसे ये रिक्वेस्ट की थी ये चैलेंज करने के लिए। इससे पहले मैं एक पार्ट 1 चैलेंज लेके आ चुकी हूँ, स्नीजिंग चैलेंज, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो प्लीज़ आप लोग जा करके उसे चेक कर लेना। और ये चैलेंज उन्होंने करने को कहा था मैच स्टिक से। उन्होंने कहा था कि मैम ये चैलेंज आप करो, पार्ट 2 लाओ मैच स्टिक से, तो इसलिए मैं यहाँ पास एक मैच स्टिक ली हूँ और इससे मैं ट्राई करूँगी। जनरली मुझे छींक नहीं आती है, पिछले बार भी नहीं आई थी, लेकिन इस बार उन्हें कहा है इसे ट्राई करने, तो मैं ट्राई करके देखती हूँ कि और देखती हूँ मुझे छींक आती है या नहीं। बहुत कम ही मुझे छींक आती है, जब मुझे किसी चीज़ से एलर्जी हो जाती है तब मुझे छींक आती है, या मुझे सर्दी लग जाती है ठंड वगैरह में, तब मुझे छींक आ जाती है। वैसे जनरली मुझे छींक नहीं आती, मैं कुछ भी कर लूँ। अभी तक तो हुआ नहीं है कि मैं कुछ अभी हैंकी वगैरह से करूँ और मुझे छींक आ जाए, लेकिन उन्होंने कहा ये रिक्वेस्ट करने, तो मैं पूरा ज़रूर से करूँगी, कोशिश करूँगी उनका ये रिक्वेस्ट पूरा करने की। तो और देखते हैं मुझे छींक आती है कि नहीं। तो ज़्यादा बातें ना करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। और हाँ, मेरा एक कुकिंग चैनल भी है, लाइबा की रसोई, तो आप लोग वहाँ भी जा कर के मेरे कुकिंग चैनल को देखें, मेरे कुकिंग वीडियोस देखें और लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं उस चैनल का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप लोग उसे प्लीज़ चेक कर लीजिएगा जा कर के। और मैं कई तरह से वीडियोस शेयर की हुई हूँ, बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी की, तो आप लोग ज़रूर से उसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को मेरा ये रेसिपी वीडियोस कैसा लगा। बहुत सारी रेसिपीज़ है वगैरह, नॉन वेज है, वेज है, स्नैक्स, डिज़र्ट, ये वो डिज़र्ट सब तरह की मैं शेयर कर चुकी हूँ, तो आप लोग प्लीज़ वहाँ जा कर के ज़रूर से मेरी वीडियोस वॉच करें। यहाँ मैं ले लेती हूँ मैस्टिक्स और ट्राई करती हूँ कि मुझे छींक आ जाए। और ये देखिए इधर इसके ये मसाले वाले हैं, तो ये पार्ट मैं नहीं लूँगी, मैं ये वाला पार्ट लूँगी और इसे मैं कोशिश करती हूँ। मुझे गुदगुदी सी लग रही है। काफ़ी अंदर तक मैं ले जा रही हूँ, लेकिन मुझे छींक नहीं आ रही है, लेकिन मैं ट्राई ज़रूर से करूँगी ये चैलेंज पूरा करने की। छींक आते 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 तो रुक जा रही है। मैं ट्राई की इतना, पर मुझे छींक नहीं आई। मैं फिर से ये चैलेंज हार गई। पता नहीं क्यों मुझे छींक नहीं आती, लेकिन आप लोगों ने कहा था, सॉरी बेहिमराज ने कहा था मुझे ये चैलेंज करने, मैच स्टिक से ट्राई करने, तो मैं इसे ट्राई की, बट मैं नहीं पूरा कर पाई आपका चैलेंज, तो इसके लिए मैं आपसे सॉरी बोलती हूँ। हाथ जोड़ करके माफ़ी मांग रही हूँ, क्या करूँ, मुझे छींक जल्दी आती ही नहीं। और वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा फैमिली फ्रेंड्स से। बस के साथ चैनल पे मेरे फर्स्ट में है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, साथ में एक छोटू सा बेल आइकन होगा, उसे हिट कर दीजिएगा, उससे मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचेगी।
और मैं धीरे धीरे करके आप सबका चैलेंज पूरा करूँगी। बहुत लोगों का भी चैलेंज बाकी है करना। तो किसी ने रिक्वेस्ट की है कि मैं भाई के साथ ये चैलेंज करूँ, बट भाई को भी टाइम बिल्कुल भी नहीं मिल पा रहा है, जिसकी वजह से वो मेरे साथ नहीं चैलेंज कर पा रहा है, क्योंकि उसकी तबीयत भी थोड़ी ख़राब है, इसलिए वो चैलेंज नहीं कर पा रहा है। आप लोग प्लीज़ ऑन करके भाग मत जाना, मैं आप लोगों का चैलेंज ज़रूर से पूरा करूँगी, ज़रूर कोशिश करूँगी। अगर मेरे बस में जो चैलेंज पूरा करना है तो वो मैं ज़रूर से कोशिश करूँगी और करूँगी, जो मुझसे हो पाएगा और जिस तरह से भी हो पाएगा। और प्लीज़ आप लोग मेरे वीडियो को फुल वॉच किया करें, मुझे सपोर्ट करें और शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स नेबर्स में। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। और प्लीज़ मेरे मेकअप चैलेंज को भी आप लोग मेकअप वीडियो को भी आप लोग देखा करें। मुझे मेकअप करना बहुत पसंद है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ मेकअप वीडियोस वगैरह। सो प्लीज़ उसे भी देख लिया करें और लाइक कर दिया करें। और अब ज़्यादा बातें ना करते वीडियो फिनिश करती हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह फिर मिलूँगी आप लोगों के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।